सबसे पहले वो एक मुर्दा दरख्त तलाश करता है और अपनी खुराक निट्स के लिए सुराख करना शुरू कर देता है। हर सुराख बहुत सोच समझ कर बनाता है, क्योंकि अगर सुराख बड़ा हो तो दूसरे परिंदे बाआसानी इसको चुरा सकते हैं। अगर सुराख तंग हो तो नट टूट सकता है और ख़राब हो सकता है। मौसम गर्मा के इख्तिताम तक वुड पिकर का ख़जाना जमा करने का काम ख़त्म हो जाता है। इस वक्त तक नट्स पक जाते हैं और दरख्त में अपनी जगह ले लेते हैं। एक बड़े दरख्त के तने में तकरीबन 50,000 नट्स जमा हो सकते हैं, जिससे परिंदे को इत्मीनान बख्श मौसम सरमा गुजारने में मदद मिलती है। बेशक अल्लाह ताला बेहतरीन हिकमत वाला है और तमाम जहानों का खालिक व मालिक है।